सबसे पहले मैं सभी से एक माफी मांगना चाहूंगा कि एक जनप्रतिनिधि होने के नाते मेरे द्वारा जो शब्द का प्रयोग किया गया था वो काफी गलत था लेकिन जो वहां की परिस्थिति थी जब सामने से आपको कंटिन्यू कोई गाली दे रहा था तो उसी के प्रतिवाद में ही ये सारे शब्द मेरे से निकले हैं और मैं मैं इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ और मैं चेष्टा करूंगा कि भविष्य में इन सब शब्द का प्रयोग मेरे द्वारा ना हो Uh, मैं इसी भरपूर चेष्टा करूंगा लेकिन ये मेरे ये मेरे आवेग से निकला हुआ वर्ड जितने भी वर्ड यूज हुआ है ये मेरे आवेग से निकला हुआ है और जब सामने वाला आपको कुछ कर रहा था तो वो आपको काउंटर करने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ता है बस उसी का एक प्रकरण द्वारा मेरे द्वारा ये सब शब्द यूज हुआ है जिसके लिए मैं, मैं बहुत ज्यादा क्षमा प्रार्थी हूँ और मैं आश्वासन देता हूँ कि भविष्य में मेरे से इन शब्द वर्डो का प्रयोग नहीं होगा पक्षों में दोनों देखिये था कि कल मुझे रात में इंफॉर्मेशन मिला कि सौरभ सिंह के कुछ लड़के मेरे वार्ड में उनसे मेरा कोई वैसा कम्युनिकेशन भी नहीं था इसके पहले उनको घर पे जाके थ्रेटिंग करने का कुछ ऑडियो ऑडियो वायरल हुआ था उसके बाद आज सुबह में मैं अपने वार्ड ऑफिस में बैठा हुआ था तभी मुझे पता चला कि सौरभ सिंह जो है उन लोग घर में ढुके हैं उनको गाला गाली दे रहे हैं और जो प्रद्युत है और राहुल सिंह राहुल सिंह मुझे फोन करके बोल रहा है कि सौरभ सिंह लड़के लेके मेरे घर पे आए हैं मेरे घर में तोड़ भांग कर रहे हैं मैंने बोला ठीक है मैं आ रहा हूँ मैं इस पॉट पे खड़ा था पुलिस वहां पर तो उपस्थित थी मीडिया वाले जो जो कर्मी थे वो लोग प्रद्युत घोष का बाइक ले रहे थे तभी उधर से सौरभ सिंह का गाड़ी आया पहले एक बार वो जो भी भांगचूत था वो गाली गलोज करके वो जा चुके थे फिर गाड़ी घुमा के फिर वो आए वहां पे खड़ा हुए उसके बाद मेरे से पूछ रहे थे क्या लो तो मैंने बोला कि आप क्यों गाली कर रहे हैं जो भी आपका मैटर है आप अपने तक लाइए ऐसे सामाजिक तौर पे किसी घर में ढूक के गाली गलोज करना ये हमारे मतलब कहीं ना कहीं हमारे पार्टी को भी डिफेंड करता है और हमारे समाज में भी एक गलत मैसेज देता है उसके बाद से उनका कंटिन्यू गाली स्टार्ट हुआ उनका एक ही पॉइंट था कि मुझे अर्जुन सिंह को मानने में दो मिनट समय नहीं लगा तो तुमको यहाँ पे तुमको मानने में मुझे समय नहीं लगेगा अभी के अभी तुमको चार गोली मारूंगा तुम खत्म हो जाओगे ये उनका क्लियर वर्ड था और ये वर्ड मीडिया में भी रिकॉर्डेड हुआ है और वो गाली दे रहे थे जस्ट काउंटर में मैं भी सेम गाली दे रहा था इससे ज्यादा कुछ ये देखिए होता है कि आपके मतलब ये चीज है कि कुछ गंदे लोग आपको भी गंदा बना देते थे कहीं मैं उसी का शिकार हो गया हूं आज जिस तरह से मैंने गाली दिया वो मैं खुद ही क्षमा प्रार्थी हूँ मेरे फैमिली मेरे मम्मी पापा ने भी मुझे फोन करके बोला कि तुम्हारे मुझसे कभी ऐसा गाली सुना नहीं था मैंने बोला जो सामने से आ रहा था भाई मैंने रिटर्न बैक किया तो पार्टी में बताया तो। जी मैंने पार्टी में पूरी जानकारी दी है और चेष्टा है और जो जो आरोप लगाए जा रहे हैं मुझे लगता है कि वो एक तरह से साइको पेशेंट हो चुके हैं उनको ये भी याद नहीं रहा है कि कैसे वो बीजेपी काउंसिलर के हिसाब से सत्रह नंबर वार्ड में उनका नॉमिनेट टिकट मिला था प्लस वो छह महीना के लिए बीजेपी के चेयरमैन भी थे और मुझ पर वो आरोप लगा रहे मैंने पार्टी कब ज्वाइन किया देखिए मैं कोई बड़ा नेता नहीं हूं कि मैं मंच पे जाके झंडा पकड़ूंगा और बड़े बड़े नेता मुझे आके ज्वाइन करेंगे मैं 2019 से पार्टी में सक्रिय था उसके बाद 2021 में मुझे 2022 हजार बाईस का टोटल कैंपेनिंग मेरे अंडर में था Uh, मैं के के जो कैंडिडेट थे, उनका मैं और एक्चुअली मुझे लड़ना था उन्हीं के खिलाफ में लेकिन वो अपना घर छोड़ के आगे गए सत्रह में मुझे भेजा गया था सौरभ सिंह के अगेंस्ट में लड़ने के लिए मैं वहां लड़ने के गया। लेकिन वो अपना नॉमिनेशन छोड़ के सत्रह नंबर में आए सत्रह नंबर में भी वो बीजेपी के थ्रू कैंडिडेट हुए और अपना नाम विद्रॉ करके टीएमसी ज्वाइन कर लिया तो मेरा सिद्धांत तो में अपने आइडियोलॉजी कभी चेंज नहीं करता और उनकी तरह मैं पलटू बाज भी नहीं हूँ कभी अपने को सेफ करने के लिए अपने चाचा को गाली दे देना अपने को बड़ा दिखाने के लिए अपने चाचा पे हाथ उठा देना ये सब मेरे आचरण में नहीं है और मैं इन सब चीजों से काफी ज्यादा बचता हूँ और रही बात प्रूफ करने का तो मेरे पास भी इक्कीस के बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जिसमें दिखेगा कि वो हमारे सीएम को क्या वर्ड यूज करते थे हमारे पार्थ्वभूमि को क्या वर्ड यूज करते थे लेकिन मैं उन सब विषय में नहीं जाऊंगा मेरा आज एक ही चीज है कि जो घटना हुई है मेरे वार्ड में अगर मेरे वार्ड में अगर मेरे मेरा एक ही पॉइंट है अगर मेरे वार्ड में किसी नेता के द्वारा किसी साधारण जनता के ऊपर अत्याचार किया जाएगा तो मैं आज जिस प्रकार खड़ा हूँ कल भी मैं उसी प्रकार खड़ा हूँ मैं प्रतिवाद करूंगा वो मेरे वार्ड आता नहीं है और वहां के कौन कौन, कौन से कॉन्ट्रेक्टर है उनसे मेरा कोई संपर्क भी नहीं है आरोप प्रत्यारोप लगाने का वो कुछ भी लगा सकते हैं जैसे वो खुद को बोले वो बीजेपी को भी ज्वाइन नहीं किया वैसे ये भी बोल सकते हैं उनको ये भी याद नहीं रह रहा है कि वो बीजेपी के कब चेयरमैन बन के बैठे थे और सत्रह नंबर वार्ड से किस पार्टी से टिकट लिए थे उनको डिफरेंस भी नहीं पता है बीजेपी और टीएमसी का क्या डिफरेंस है उनके लिए हर एक पार्टी से मैं घर का पार्टी है एक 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 परिवार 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 का एक एक परिवार का आदमी आदमी बीजेपी में में टीएमसी तो उनको उन सब से मतलब नहीं है उनका एक ही मोटिव है जनता में पैदा करना अपने जो बाबू साहेब वाला जो एटीट्यूड है उसको वर्चस्व दिखाना लोगों को संतरास करना डराना धमकाना और यही उनका मेन मोटिव है जो आज बीस सालों से चल रहा था लेकिन इस चुनाव के बाद से जो खत्म होने पे है और खत्म हो भी चुका है लेकिन इस टाइप की घटनाओं से वो कभी कभी थोड़ा मोड़ा जागृत हो जा रहा है बताया जी जरूर मैंने उनको ब्रीफ किया है वो भी कल इस चीज को देखेंगे बुलाएंगे बातचीत करेंगे ফ্ল্যাট বুকিং চলছে আজই যোগাযোগ করুন গীতা কনস্ট্রাকশন বি দশ বাই দুশো ঊনপঞ্চাশ নিয়ার সেন্ট্রাল পার্ক কল্যাণী বুকিং চলছে কল্যাণী বি টু বাই দুশো একুশ বি টু বাই তিনশো বারো কাছিয়াপাড়া ঘটক রোড সতীশ নন্দী রোড লোক সিনেমা চাঁদমারি রোড লিচুবাগান সিরাজ মন্ডল রোড টিকটিকি বাজার নীলাননগর আগুরিপাড়া রজনীবাবু রোড নিপেন সরকার রোড আরপি স্কুল নৈহাটি ছ নম্বর গেট বিজয়নগর ভাটপাড়া রূপশ্রী হল হালি শহর রাজমহল হাউজিং এস্টেট আজই ফোন করে বিস্তারিত জানুন গীতা কনস্ট্রাকশন সিক্স টু এইট নাইন জিরো সিক্স থ্রি ফাইভ ফাইভ সেভেন নাইন এইট থ্রি ওয়ান ফোর সেভেন এইট সেভেন নাইন ফাইভ হোম অ্যাপ্লায়েন্সে যত জিনিস আছে সবই পাচ্ছে খুবই কমের মধ্যে এখন সিক্সটি পারসেন্ট অফ চলছে নয়টি গরিবপুর চোমাথা এটা করছে বা কেসি লাইট হাউস আছে Olhando agora Te veste sempre em frente de mim E até que enfim